अभी अभी लिया उसको दे दे। कौन से टाइम की मोटर चलाते हो, कौन से टाइम का पानी भरते हो? दुनिया दुनिया ने भरा पानी जो है ना, मैंने किस टाइम चलाई है? हम लोगों ने चलाई है 10:30 से 11:30 बजे तक। अरे यार बस रहने दे यार। हाँ ना, 11:30 बजे मैंने खुद बंद करी मोटर। 12:30 बजे मैंने मोटर चलाई है। 12:30 बजे आप 10 मिनट का पानी आया बस। और 11:30 बजे चलाई थी। रोड पे पानी दे रहा है। 11:30 बजे मैंने 11 बजे नाली में चलाई थी। 11:30 बजे मैंने बंद करी। मोटर चलाते हो, बस दुनिया ने पानी भरा। 1 बजे पानी हुआ रात को। पैसे क्या बोल रही सुन तो लो।
साइड है सही नजर आता नहीं देख लीजिए पे लगा हुआ जाएगा भाई जाएगा ऐसे बोले टाटा नहीं भी टाटा टाटा